ਅੱਜ ਆਪਾਂ 8ਵੀਂ ਚਮਾਦ ਦਾ ਟੌਪਿਕ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਖੇਤਰ ਮਿਤੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜਿਓਮੈਟਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ 6 ਅੰਕ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਆਣਾ ਹੈ ਅੱਜ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਉਹ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੀ ਕਰਾਂਗੇ ਜੋ 6 ਅੰਕ ਦੇ ਆ ਸਕਦੇ ਹਨ ਆਓ ਫਿਰ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੇਟਾ ਇਸ ਖੇਤਰ ਮਿਤੀ ਜੋ ਆਪਣਾ ਚੈਪਟਰ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਾਰਮੂਲੇ ਕੁਝ ਆਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਦੇਖੋ ਕੀ ਪਾਉਣੇ ਨੇ सब तो पहला बेटा आयत का फार्मूला आयत का फार्मूला आयत का परिमाप बराबर होंगे है दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई देखो आप लंबाई एन लिया है तो चौड़ाई बी लिखा है तो आप इस लिखा है दो एन प्लस बी आयत का क्षेत्रफल की है बेटा देखो आयत का जो आपका क्षेत्रफल पता करना है तो क्षेत्रफल का फार्मूला है लंबाई गुना चौड़ाई तो इसलिए आप चौड़ाई बी लिखा है खेतफल एल बी भी, भी हो सकता है एल गुना बी नंबर दो बेटा अपने वर्ग लिया है वर्ग का परिमाप होंगे है चार गुना भुजा तो भुजा अपने को है तो इसका परिमाप हो जाएगा चार ई उस तो बेटा आप भी लवान का खेत्रफल हो जाएगी अपने को दो इस तरीके बेटा तीसरा अपने को फार्मूला है चक्कर का फार्मूला देखो चकर का परिमाप पता कराने परि चक्कर बेटा आप घेरा भी कह दें चकर का परिमाप चकर बेटा चौथा फार्मूला जो है बेटा को अर्ध चकर है तो अर्ध चकर का परिमाप जो है वो आर है देखो आप जो चक्कर का परिमाप है देखो दो पाई आर है अर्ध चकर का परिमाप है जो वह आप इस बटा दो कर दें जी

जो आपने अज सवाल करने हैं जो आपने अज सवाल करने हैं बेटा वो उस उसने ये लेकिन चार फार्मूले हैं जो वो आने चाहिए ने। तो ये फार्मूले चंकी तरह याद कर लेने हैं ता कि आप जी सॉल्व करा वो कर सकी देखो अपना पहला क्वेश्चन की है बेटा हेठा दिव्य कृतियां का खेत्र बल अभाव पता करो तो। देखो बेटा ने जो आ कृति लिखी हुई है इसका खेत्रफल परिमाप पता करना है जेकर बेटा इसन आप तरीके जोड़िए को एक आयत की कृति आती है ठीक है बेटा तो इस खेत्रफल पता करना है एक तो अपने को आयत आएगा ਦੂਸਰਾ ਬੇਟਾ ਜੋ ਇਹ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਹ ਆਪਣੀ ਕੋਕੀ ਹੈ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਡਾਇਗ੍ਰam ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਡਾਇਗ੍ਰam ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਆਪਣੀ ਕੋਕੀ ਹੈ ਬੇਟਾ ਅਰਧ ਚੱਕਰ ਅਰਧ ਚੱਕਰ ਲਈ ਬੇਟਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਅਰਧ ਵਿਆਸ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਪੂਰੀ ਭੂਜਾ ਦਿੱਤੀ hui ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ a b c d ਦਾ ਵੀ ਨਾਮ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ a b ਭੂਜਾ ਦਿੱਤੀ hui ਹੈ ਬੇਟਾ 14 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਤਾਂ ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਇਸ ਦਾ ਅਰਧ ਵਿਆਸ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਹੈ देखो ये अपने को की है चौदह सेंटीमीटर अपने को की है व्यास। जेकर अर्ध अर्धव्यास पता करना है अर्धव्यास तो ये अपने को कि आ जाएगा बेटा दोड़े तौदा निपट के 7 सेंटीमीटर आर अपने को चक्कर का अर्धव्यास आर अपने किन्ना आ गया सत्त सेंटीमीटर

अर्ध चक्कर का क्षेत्रफल है जो वो कटा दा मिलेगा तो अपने को क्या आएगा आयत का क्षेत्रफल माइनस अर्ध चक्कर का क्षेत्रफल और आयत का क्षेत्रफल बेटा आप देख ही चुके हैं कि यह लंबाई गुणा चौड़ाई

सत्तर अपने को बड़ी दो हूँ इसमें आप करा एक सौ चाली देखो सतना सत कट जाएगा इसमें इसमें कटा तो ग्यारह आ जाएगा इसमें ग्यारह सतना गुणा करा सत्तर आ जाएगा हम आप एक सौ चाली सतर ना दें दस दत्त कटावे तो अपने को आ गया तीन इतने अपने को तीन तीन रह जाएगा बेटा तेरह रह जाएगा तेरह के खेत्रफल सेंटीमीटर सेंटीमीटर की घात दो बेटा आपको इसका परिणाम पता करना है देखो बेटा जो आपने इसका खेत्रफल पता किया तो खेत्रफल सिर्फ आपने सिर्फ इस एरिए लिता से जो अपने को कवर एरिया है हम आपने परिमाप पता करना है ए डी परिमापन पता है बेटा चाहुजा जोड़ है पर तो इसका परिमाप देखो आप करें ए डी प्लस डीसी प्लस सी डी

चौदह सेंटीमीटर हम देखो दी जगते 10. दी दी जगते 14. बेटा ईडी जी जगह लिखा दस डीसी जगह पर लिखा चौदह सीबी अपने बेटा दस प्लस अर्ध चकर देखो बेटा अर्ध चकर का परिमाप कि हों पाई आर पाई का मुल होंखला इसका मुल नहीं पढ़ा पहले आप लिख लाई आर देखो प्लस कर देंगे दे चौंती हो जाएगा बेटा प्लस अपने सत को चौंती प्लस बी चौती प्लस पाई अपने को कितना हो गया बेटा छपंजा तो हम यह बेटा प्रमाप से माप इस के इसकी होंगी है

ਇਨਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇਖੋ ਤੇ ਸ਼ਮਲਬ 2 ਡਿਜੀਟ ਛੱਡ ਕੇ ਆ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 1 ਡਿਜੀਟ ਹੈ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਵੀ 1 ਡਿਜੀਟ ਹੈ ਇੱਕ ਤੇ ਇੱਕ 2 ਡਿਜੀਟ ਹੋ ਗਏ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ 2 ਡਿਜੀਟ ਛੱਡ ਕੇ ਮੈਂ ਇਹ ਰਗਾ ਦਿੱਤਾ ਲੁਗਾ ਉਹਦਾ ਪੈਨ ਐਡ ਕਰਾਂਗੇ ਦੇਖੋ ਕਿਵੇਂ ਐਡ ਕਰਨਾ ਹੈ 4.2 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ 3.08

परिमाप बेटा परिमापे AC प्लस प्लस अपने को अर्ध चकर ए सी अपने को देखो कि नहीं है बेटा दो सेंटीमीटर BC भी अपने को दो सेंटीमीटर है अर्ध चक्कर का परिमाप देखो अर्ध चक्कर का ब्रह्मा pi है pi का अपने को 2/7 r अपने को कितनी है बेटा 2 1.4 इसमें इसने कटनांगी 0.2 आ जाएगा 2 ਦੇ ਵਿੱਚ 2 प्लस ਕਰਾਂਗੇ 4 प्लस इसमें इसने गुणा ਕਰਾਂਗੇ बेटा 4.4 그러면은 देखो ये दशमलव पॉइंट के बाद एक डिजिट है तो बाद कुछ नहीं, नहीं